हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम लोग आप लोगों को दिखाने वाले हैं कि लोफ्ट टैंक अगर आप लोगों के घर में लगा हुआ है तो आप लोग इस तरीके से उसको ना छोड़ें। कम से कम 6 मंथ में उसको आप लोग वॉश करवा लिया करें, क्योंकि ये जो है वॉश अगर नहीं होगा तो ये ऐसा गंदा होने पे इसका वाइटनेस चला जाता है और ये जो है हल्का पीलापन पे आ जाता है और अच्छी तरीके से वॉश नहीं हो पाता है। तो हम लोग यहाँ पर एसिड का यूज़ कर रहे हैं, बट ये देखिएगा वाइटनेस इसका नहीं आएगा, ये पीलापन में ही रह जाएगा। तो अगर आप लोगों के पास ऐसा टैंक है तो उसको ज़्यादा दिन के लिए ना छोड़ें, उसको 6 मंथ, अगर आपके इलाके में अगर आयरन वाला पानी है तो और जल्द से जल्द उसको वॉश करवा लें, नहीं तो कम से कम 6 मंथ में इसको करवाना ज़रूरी है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।